ती आज ಕನ್ನ ರನ್ ಮಾಡಿದಿಲ್ಲ ನೋಡಿ आज आज का मैच था कैसे मरोग आज 88 रन होते हम जैसे ऑल आउट होंगे बार बात करो कि हर दिन आते पहले बैटिंग चले जाए आज तुम सोचो कि नहीं आज तुम पहले जाना चाहिए आज तोर भाभी हो नहीं हुई तुम सर भाभी नहीं बोलते आज मौका है और दिन हर दिन टक टक करे देखा ला आज देखो नहीं आज एक भी एक गेंद नजर वसूल एक बैट और दोनों ठोके जिधर पानो उधर मारनो आप बोल लो कि हमारे लॉलीपॉप बैठा वसूल को हर दिन आज गेंद वसूल को तो गेंद लावल को एकदम जितना भी अनुष्का मैच हो सकतो की हाँ जाओ फूस हाँ जाओ की रे खेलवे नहीं भाई तो वेदना से देखेगो उदना से जितना हो सको उसका खेलवे नहीं पैसे हाँ वही नहीं वाक मना करो तो स्वाद नहीं तारो को चलो सो वाक को नहीं ती मजा ती जाए तो वर्ल्ड कप तो यही हाल हो आर बार बार दीरा वारो वेडा हाल हो और आज वानी बोल तो मना करो दीरा मैच से वानी हो तो हमारा जीतो मैच था आज का मैच था वही हो गया 88 रन ती हंगेल तो वाड़ो भी ध्यान रखवा लगे और मैनेजमेंटो को कोई मैनेजमेंटो बात ध्यान नहीं तो बड़ो हिसाब पड़े नहीं तो और एकटाते बड़ा हो तो डिस्टर्ब हो जाए और अत्ते अच्छा अच्छा गेन वसूल को और वहाँ अगर आज बोल तो इरा तो दिक्कत रहे ओपनिंग होनो और वहाँ ओपनिंग सब मना करो पहले तो पिछला बार IPL में ओपनिंग वसूलो इरा पर IPL जैसे ओपनिंग सब मना करो लेकिन आज वहाँ नहीं बोल तो मी बार बाटा काटे दिनों और ओपनिंग खेलो बार बार दिनों सा लगा आज बाड़ी तो ती समझे परपड़िया शॉट मेल को आज रे तो पंजाब में प्रीति जिंटा तो बुढ़िया है गए थे वहाँ अली वहाँ कहना कि साहब KL राहुल तो पहले आउट कर दिनों नहीं यही वजह से 22 रन तुम्हारे 21 रन मारे वहाँ आउट बार बार और को कलवा मुड़ा को 18 रन खत्म हर टीम में दीरा एक कलवा जब कलवा मुड़ा मैंने मोटी में चल गो आप उधर चले गए उधर से परपड़िया शॉट लगाओ मैं समझो कि कलवा मुड़ा मोड़ भी दी छे लेकिन लास्ट में देखो कलवा मुड़ा मोसे वसे गला मिलाओ और हाथों फुच फुच करे दांत ला बाऊ और बहुत चमको लेकिन बड़ा मतलब और मजा वाल को लेकिन आज कुछ भी को तो ती अगला बार अनुष्का शर्मा न्यूज बने की रे नहीं तो साला भी हर दिन दिल्ली जाते सर अनुष्का शर्मा तो बर्बाद करे दी तो फाइनल पहुंचम तो वागने हो लेकिन वहाँ से पहले वागे कोना मैच होता पानी तो मगर वो भी करो नहीं तो वार साथ झगड़ा करवाए जब मोहम्मद सामी कर ले वो एकदम मोह करवा लागे मोहम्मद सामी साथ जरा हालो ना तो कहीं मोड़ो साथ हैं लेकिन की करो वार दस में अपना करियर तो थोड़ा चौपट करूँ मुझे भी खिलाना चाहिए मुझे पूरा जिम्मेदारी मिलेगी ये हिंदुस्तान जिम्मेदारी मिलेगी गोटना टीम और बार बार धोनी चेचा तो ना वह कप्तान नहीं छिलको कप्तान जब छिलको तो टुकुर टुकुर खिला लेकिन हाले पर पड़े तो लेकिन ती अनुष्का शर्मा